हेलो दोस्तों, आज हम फिर लेकर आए हैं आपके लिए एक और बेहतरीन वीडियो, जिसकी हमारे वर्कशॉप श्री बांके बिहारी बॉडी रिपेयरिंग वर्कशॉप पर एक एक्सीडेंटल टैक्सी आई हुई है, जिसका काम अभी होना है। और अभी इस वीडियो में एंड तक बने रहें, जिससे कि आप हमारे दुकान पर किए जाने वाले काम को बारीकी से देखें। और अगर आपको हमारा काम अच्छा लगे तो तुरंत लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें तथा लोगों को शेयर करें, जिससे कि हम मोटिवेट रहें इसी प्रकार की और ढेर सारी वीडियो बनाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं।